الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وقال الله تبارك وتعالى بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين وقال الله تبارك وتعالى لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وقال الله تبارك وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم درود شریف پڑھیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قابل احترام بزرگان محترم اور میرے پیارے دوستو اللہ کا بہت بڑا احسان اور بہت بڑا کرم ہے
کہ اللہ نے ہمیں دین کی نسبت پر، ایمان کی نسبت پر اللہ اور اس کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی نسبت پر ہمیں اپنے گھر میں جمع فرمایا۔ دعا کرو اللہ ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے۔ اور میرے پیارے دوستوں، یہ مبارک مہینہ ہے، رات بھی مبارک ہے، اس لیے کہ دن بڑے مبارک چل رہے، حج کے ایام چل رہے ہیں اور عن قریب قربانی کے ایام شروع ہونے والے ہیں۔ دعا کرو اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں، اللہ تو نے جیسے یہاں اپنی محبت میں ہمیں جمع فرمایا ہے، اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں، اللہ تعالی ہم سب کو جنت الفردوس میں بھی جمع فرمائے۔ میرے پیارے دوستو، ایک بات سمجھ لینا چاہیے کہ اللہ کے گھر میں جمع ہو کر بیٹھنا اور اللہ کے گھر میں آنا، یہ صرف اللہ ہی کی توفیق سے ہوتا ہے، اور یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ اپنے بندے سے محبت کرتے ہیں اور وہ بندہ بھی اپنے پروردگار سے محبت کرتا ہے۔ اس لیے کہ اللہ رب العالمین تو تمام بندوں سے محبت کرتے ہیں، چاہے بندہ اللہ کی مان کر زندگی گزارتا ہے تب بھی اللہ اس کو روزی دیتا ہے، اور اللہ کی نافرمانی کر کے زندگی گزارتا ہے تب بھی اللہ اس کو روزی دیتا ہے، چاہے وہ اللہ کی اطاعت کر کے زندگی گزارے تب بھی اللہ اس کو راحت والی زندگی نصیب فرماتا ہے، اور چاہے وہ نافرمانی کر کے زندگی گزارے، اللہ کے احکام کو توڑ کر زندگی گزارے، تب بھی اس کے ساتھ اللہ رحمان اور رحیم ہے۔ لیکن میرے پیارے دوستو، اللہ کے گھر میں جمع ہو کر بیٹھنا، اللہ کے گھر میں آنا، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ اپنے بندے سے محبت کرتے ہیں اور وہ بندہ بھی اپنے پروردگار عالم سے محبت کرتا ہے۔ اس لیے کہ ہم اپنے گھر میں کس کو بلاتے ہیں جس سے محبت ہوتی ہے؟ ارے اسی کو دعوت دیتے ہیں نا اپنے گھر میں جس سے محبت ہوتی ہے، ورنہ ہمیں جس سے محبت نہیں ہوتی ہم اس کو اپنے گھر کی طرف آنے تک نہیں دیتے، اپنے گھر پر آنے کا پیغام تک نہیں دیتے۔ تو اللہ بھی اپنے بندوں سے خصوصی محبت کرتا ہے، اللہ اپنے بندے کو چاہتا ہے جب جا کر اپنے گھر کی طرف بلاتا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ اللہ کے گھر میں جمع ہو کر بیٹھنا یہ بڑی خوش قسمتی کی بات ہے۔ دعا کرو اللہ ہمیں اس کا یقین نصیب فرمائے۔ اور میرے پیارے دوستو، اللہ کے گھر میں جمع ہو کر بیٹھنا آج بیٹھنے والے بڑے خوش نصیب ہیں، اس لیے کہ آپ کا اتنا بڑا گاؤں، بہت سے لوگ تھے، بہت سے لوگوں نے، کئی جو اللہ کے نیک بندے تھے جن کو اللہ نے توفیق دی انہوں نے نماز پڑھ لی، اور جن کو اللہ کی توفیق نہ ملی صرف جمعہ کے دن حاضری دینے کے لیے آتے ہیں، باقی دن مسجد کو دیکھنے تک نہیں آتے ہیں۔ تو یہ اللہ کا احسان ہے، یہ اللہ کا کرم ہے۔ اور میرے پیارے دوستو، بڑے ڈرنے کا مقام ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ کے گھروں میں نہیں آتے، جو نمازیں نہیں پڑھتے ہیں، جو اللہ کے گھروں کو آباد نہیں کرتے ہیں۔ اس لیے کہ قیامت کا میدان قائم ہوگا۔ ارے بولو، قیامت آئے گی کہ نہیں آئے گی؟ ارے بولو نا میرے پیارے دوستو، قیامت آئے گی کہ نہیں آئے گی؟ اللہ نے فرمایا قرآن کریم میں، یوم یفر المرء من اخیہ و امیہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ۔ اللہ فرماتے قیامت کا میدان وہ میدان ہوگا کہ اس وقت باپ بیٹے کے کام آنے کو تیار نہیں، بیٹا باپ کے کام آنے کو تیار نہیں، ماں بیٹی کے کام آنے کو تیار نہیں، بیٹی ماں کے کام آنے کو تیار نہیں، دوست دوست کے کام آنے کو تیار نہیں۔ ایسا ہولناک منظر اس وقت اللہ رب العالمین کی طرف سے اعلان ہوگا۔ اللہ فرمائیں گے یبنا آدم اس جدونی، اے میرے بندو تم میرے سامنے سجدہ کرو، اے میرے بندو تم میرے سامنے اپنی پیشانی کو جھکاؤ۔ تو میرے دوستو، جو لوگ دنیا میں مسجدوں میں آتے تھے، جو لوگ نمازیں پڑھتے تھے، جو لوگ اللہ کے گھر کو آباد کرتے تھے، جو لوگ اللہ کے گھر کو ویران ہونے سے بچاتے تھے، ہر وقت ان کا دل مسجد کی طرف اٹکا رہتا تھا، کل قیامت کے میدان میں اعلان ہوگا میرے بندوں میرے سامنے سجدہ کرو، میرے بندوں میرے سامنے اپنی پیشانی کو جھکاؤ، تمام کے تمام لوگ سجدے میں گر جائیں گے۔ اور ابھی ان کا سجدہ مکمل ہوا نہیں ہوگا کہ اللہ کی طرف سے اعلان ہوگا، اے میرے فرشتو، یہ میرے پیارے بندے ہیں، یہ میرے لاڈلے بندے ہیں، یہ میرے چہیتے بندے ہیں، یہ مجھ سے محبت کرنے والے ہیں، میں ان سے محبت کرنے والا ہوں، ان تمام کو جنت الفردوس میں داخل فرما دو۔ اللہ سے دعا کرو اللہ ہم سب کو جنت الفردوس میں داخل فرمائے اور اس بات کا یقین ہمیں نصیب فرمائے۔ اور میرے پیارے دوستو، لوگ جو لوگ دنیا میں مسجدوں میں نہیں آتے ہیں، جو لوگ نمازیں نہیں پڑھتے ہیں، جو لوگ اللہ کے گھر کو آباد نہیں کرتے ہیں، ان کے لیے بڑے ڈرنے کا مقام ہے۔
इसलिए कि कयामत के मैदान में उन लोगों को भी ऐलान होगा जो मस्जिदों में नहीं आते थे। अल्लाह फरमाएंगे यबन आदम उस जुदूनी, ए मेरे बंदो मेरे सामने सजदा करो, ए मेरे बंदो मेरे सामने अपनी पेशानी को झुकाओ। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जो लोग दुनिया में मस्जिदों में नहीं आते थे, जो लोग नमाज़ें नहीं पढ़ते थे, जो लोग अल्लाह के घर को आबाद नहीं करते थे, कल कयामत का मैदान होगा, अल्लाह फरमाएंगे मेरे सामने अपनी पेशानी को झुकाओ, वो झुकने की कोशिश करेंगे। कुरान क्या कहता है सुनो, कुरान करीम ने फरमाया यौम यकशफु अन साकी व युदाउना इलस सुजूद फला यस्ततीउन। कयामत के मैदान में अल्लाह उन बंदों से कहेगा जो मस्जिदों में नहीं आया करते थे दुनिया की जिंदगी में, जो नमाजें नहीं पढ़ते थे, जो अल्लाह के घर को आबाद नहीं करते थे, हर वक्त मस्जिदों से दूर रहते थे, कल कयामत के मैदान में उन लोगों को भी ऐलान होगा मेरे बंदो तुम मेरे सामने सजदा करो। तो मेरे प्यारे दोस्तों, तमाम के तमाम लोग सजदा करने की कोशिश करेंगे, लेकिन अल्लाह ने उनकी कमर को लोहे की तरह सेट कर दिया होगा, टाइट। लोहे को मोड़ना चाहे तो मोड़ सकते हैं, नहीं मोड़ सकते हैं, लोहे की तरह टाइट कर दिया होगा। वो कहेंगे इलाहुल आलमीन हम तो तेरे सामने झुकना चाहते हैं लेकिन झुक नहीं पाते हैं, इसलिए कि तूने तो हमारी कमर को लोहे की तरह टाइट कर दिया है, लोहे की तरह सेट कर दिया है। अल्लाह फरमाएंगे वक़द कानू युदाउना इलस सुजूदी वहुम सालिमून। अल्लाह फरमाएंगे मेरे बंदो बहाने न बनाओ, दुनिया की जिंदगी में तुम्हें तंदुरुस्ती अता फरमाई थी, दुनिया की जिंदगी में तुम्हारी कमर में कोई रुकाव नहीं था, तुम्हारी कमर में कोई झुकाव नहीं था। उस वक्त मैं तुमको अपने घर की तरफ दिन में 5 मरतबा बुलाया करता था, हैया अलस सलाह हैया अलल फलाह, मेरे बंदो नमाज की तरफ आओ, मेरे बंदो कामयाबी की तरफ आओ। उस वक्त तुम घरों में बैठ कर मौजिन की आवाज़ सुनते थे, तुम दुकानों पर बैठ कर मौजिन की आवाज़ सुनते थे और तुम्हारा कदम मस्जिद की तरफ नहीं उठता था। अल्लाह फरमाएंगे मेरे बंदो आज मुझे तुम्हारे सजदे की कोई जरूरत नहीं। फरिश्तों को ऐलान होगा कि इन तमाम को ले जाओ और जहन्नम के आखिरी तबके में फेंक दो। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इरादा करते हो कि अल्लाह के घर को आबाद करेंगे इंशाअल्लाह, अरे बोलो करेंगे इंशाअल्लाह, के घर को आबाद करेंगे इंशाअल्लाह। और मेरे प्यारे दोस्तों, नमाज बहुत ज़रूरी है, चूँकि मुख्तसर सी बातें करनी है, कोई लंबी चौड़ी बातें नहीं करनी, लेकिन आज हम सब इरादा करें कि जितनी भी बातें हम सुने अमल के लिए से सुनेंगे इंशाअल्लाह, अमल करेंगे इंशाअल्लाह। मेरे प्यारे दोस्तों, दुनिया में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान को पैदा किया है एक मुख्तसर सी ज़िंदगी लेकर। हम सब जानते हैं कि कोई इंसान हमेशा के लिए तो आया नहीं है, बल्कि लोगों ने बड़ी से बड़ी हकीकतों का इनकार किया है। बहुत से लोग ऐसे भी आए जिन्होंने अल्लाह रब्बुल आलमीन के वजूद का इनकार किया, अल्लाह को नहीं मानते। बहुत से लोग ऐसे आए जिन्होंने कयामत के दिन का इनकार किया, कयामत को नहीं मानते। बहुत से लोग ऐसे आए जिन्होंने कब्र और हशर का इनकार किया, कब्र हशर को नहीं मानते। बहुत से लोग ऐसे आए जिन्होंने फरिश्तों का इनकार किया, फरिश्तों को नहीं मानते। लेकिन मौत एक ऐसी सच्ची हकीकत है, दुनिया छोड़कर जाना एक ऐसी सच्ची हकीकत है कि वो चाहे किसी भी मज़हब का इंसान हो, किसी भी जमात का इंसान हो, किसी भी फिरके का इंसान हो, किसी भी इलाके का रहने वाला इंसान हो, इस बात को ज़रूर मानता है कि मैं मरने वाला हूँ। अरे है ना मेरे दोस्तों, सबको यकीन है इस बात का। अगर किसी को इस बात का यकीन मस्जिद में बैठकर अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बातों से नहीं होता है, तो कम से कम अपने घर के हाल को देख ले कि हम में से कितने ऐसे होंगे जिन्होंने अपने हाथ से अपने बाप को दफन किया होगा, हम में से कितने ऐसे होंगे जिन्होंने अपनी आंखों से अपनी माँ के जनाजे को देखा होगा, अरे हम में से कितने ऐसे होंगे जिन्होंने अपने हाथ से अपने नौजवान बेटे को दफन किया होगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अकलमंद आदमी वो है, अल्लाह के रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अकलमंद आदमी वो है, दुनिया और आखिरत की ज़िंदगी में कामयाब आदमी वो है जो दुनिया में अल्लाह के हुक्म के मुताबिक ज़िंदगी गुजारता है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक ज़िंदगी गुजारता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान पर बहुत सारे एहसान किए, बल्कि कुरान करीम में अल्लाह फरमाते हैं वइन तउद्दु नियमतल्लाहि ला तुहसूहा, मेरे बंदो मैंने तुम्हें जो जो नेमतें दी है अगर तुम उसको गिनना चाहो तो गिन नहीं सकते।
अल्लाह ने फरमाया ना, अगर तुम उसको शुमार करना चाहो तो शुमार नहीं कर सकते। जैसे बदन का एक एक बाल अल्लाह की नेमत है, बोलो कोई बालों को गिनना चाहे तो गिन सकता है। आसमान का एक एक सितारा अल्लाह की नेमत है, अगर कोई सितारे को गिनना चाहे तो गिन सकता है। बारिश का एक एक कतरा अल्लाह की नेमत है, अगर कोई बारिश के कतरात को गिनना चाहे तो गिन सकता है। मिट्टी का एक एक ज़र्रा अल्लाह की नेमत है, अगर मिट्टी के ज़र्रात को कोई गिनना चाहे तो गिन नहीं सकता। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान पर बेशुमार एहसान किए हैं और इंसान पर बेशुमार नेमतों की बारिश की है, लेकिन किसी नेमत के बारे में अल्लाह ने कुरान में एहसान नहीं जतलाया। किसी नेमत के बारे में अल्लाह ने कुरान में एहसान नहीं जतलाया, यानी अल्लाह ने ये नहीं फरमाया, मेरे बंदे तेरे पास एक दुकान थी, मैंने तुझे दो दुकानें नसीब फरमा दी, फिर भी तू मेरी नाफरमानी क्यों करता है। कभी अल्लाह ने नहीं कहा। अल्लाह ने यह भी नहीं फरमाया, मेरे बंदे तेरी सारी ज़िंदगी गुनाहों में गुजरती है, हालांकि मैं तुझे रोज़ी देता हूँ, तुझे खिलाता हूँ, तुझे पिलाता हूँ, उसके बावजूद तू मेरी नाफरमानी क्यों करता है। अल्लाह ने कभी नहीं कहा। अल्लाह ने यह भी नहीं फरमाया, मेरे बंदे मैंने तुझे देखने के लिए आँखें दी, सुनने के लिए कान दिए, बोलने के लिए ज़ुबान दी। मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह ने ये सारी नेमतें दी, लेकिन किसी नेमत का एहसान कुरान में नहीं जतलाया। लेकिन दो नेमतें ऐसी हैं, दो नेमतें ऐसी हैं, अल्लाह फरमाते मेरे बंदों, अगर ये दो नेमतें तुम्हें ना मिली होती, यकीनन तुम दुनिया की ज़िंदगी में भी नाकामी वाले हो जाते और आखिरत की ज़िंदगी में भी नाकाम हो जाते। आज दुआ करो अल्लाह हम सबको इन दो नेमतों की कदर करने की तौफीक नसीब फरमाए। अरे बोलो, कदर करोगे इंशाअल्लाह। दो नेमतों की कदर करनी है, उसमें सबसे बड़ी दौलत है ईमान। हम अपनी मर्जी से मुसलमान बने, अल्लाह ने मुसलमान बनाया, वरना वो चाहता तो काफिर के घर में भी पैदा कर सकता था, वो चाहता तो मुशरिक के घर में भी पैदा कर सकता था, वो चाहता तो यहूदी के घर में भी पैदा कर सकता था, वो चाहता तो ईसाई के घर में भी पैदा कर सकता था, लेकिन अल्लाह ने फरमाया बलिल्लाहु यमुन्नु अलैकुम अन हदाकुम लिल ईमान इन कुंतुम सादिकीन। अल्लाह फरमाते मेरे बंदो, तुम ये ना समझो कि हम अपनी मर्जी से मुसलमान बन गए, हम खुद ईमान ले आए। अल्लाह फरमाते मेरे बंदो, तुम ये ना समझो, बल्कि अगर मैं चाहता तो तुमको यहूदी भी बना सकता था, कहो बेशक, अगर मैं चाहता तो तुमको ईसाई भी बना सकता था, अगर मैं चाहता तो तुमको मजूसी भी बना सकता था, लेकिन अल्लाह फरमाते मेरे बंदो, ये तो मेरा एहसान है, ये तो मेरा करम है, ये तो मेरा फजल है कि मैंने तुम्हें ईमान वाला बना दिया और मुसलमान के घर में पैदा कर दिया। ये अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है कि अल्लाह ने हमें मुसलमान बना दिया, वरना न जाने हम भी किस दर की मिट्टी को चाटते होते, न जाने हम भी किस आग की पूजा करने वाले होते, न जाने हम भी किस मूर्ति की पूजा करने वाले होते। लेकिन ये अल्लाह का एहसान है कि अल्लाह ने मुसलमान बना दिया, अल्लाह ने कलमा दे दिया। आज से हम दुआ करो कि अल्लाह हम सबको कलमे की कदर करने की तौफीक नसीब फरमाए। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप लोग सुनते आए कि मुसलमान ज़िल्लत की ज़िंदगी गुजारता है, मुसलमान हालात पर हालात उस पर आते रहते हैं, ये क्यों आते हैं, क्यों आते हैं, क्या वजह है, क्यों अल्लाह नाराज़ हो गया है, क्यों अल्लाह रूठ गया है। इसकी वजह ये है कि हमने अपनी ज़िंदगी को बदला नहीं है, हमने अपनी ज़िंदगी को वो ज़िंदगी नहीं बनाई जो अल्लाह ने चाही है, हमने अपनी ज़िंदगी को वो ज़िंदगी नहीं बनाई जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम दी है। तो एक बात कि ये ईमान का मिल जाना बहुत बड़ी दौलत, बहुत बड़ी दौलत। दुनिया में इंसान को लाखों रुपये मिल जाए, करोड़ों पति बन जाए, लेकिन ईमान न मिले, वो इंसान दुनिया की ज़िंदगी में भी नाकाम है और आखिरत की लामहदूद ज़िंदगी में भी नाकाम है। और वो इंसान जिसके पास दुनिया नहीं है, वो इंसान जिसके पास माल नहीं है, वो इंसान जिसके पास दौलत नहीं है, लेकिन ईमान मौजूद है, आमाल सालेह की तौफीक मौजूद है, वो दुनिया की ज़िंदगी में भी कामयाब है और आखिरत की लामहदूद ज़िंदगी में भी कामयाब है। तो इस ईमान को समझाने के लिए, इस ईमान को सिखाने के लिए अल्लाह ने अपने महबूब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा है। सबसे पहला एहसान अल्लाह का क्या है,
अरे बोलो क्या है? ईमान। ईमान वाले घर में पैदा किया, इसलिए कि ये बात मुजागरा है। याद रखोगे इंशाअल्लाह, अमल करोगे इंशाअल्लाह, दूसरों तक पहुंचाओगे इंशाअल्लाह। सबसे पहला अल्लाह का एहसान है कि अल्लाह ने हमें ईमान दे दिया। दूसरा एहसान अल्लाह का फरमाया, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअथ फीहिम रसूला। अल्लाह फरमाते मेरे बंदो, ये मैंने तुम पर एहसान कर लिया कि मेरे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने तुम्हारी तरफ नबी बनाकर भेजा। अगर मैंने अपने महबूब को तुम्हारी तरफ नबी बनाकर न भेजा होता, वह इन कानू मिन कबुल लफी मुबीन। अल्लाह फरमाते अगर मैंने अपने महबूब को तुम्हारी तरफ न भेजा होता, अगर मैंने अपने महबूब को तुम्हारी तरफ कुरान करीम लेकर न भेजा होता, तो यकीनन तुम दुनिया की जिंदगी में भी जिल्लत वाली जिंदगी गुजारते और आखिरत की जिंदगी में भी रुस्वा और जलील हो जाते। तो दूसरा एहसान अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती होना। हमारे नबी का आना बहुत बड़ी दौलत है, बहुत बड़ा एहसान है, इसलिए कि आपको मालूम होना चाहिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया में तशरीफ़ नहीं लाए थे तो इस दुनिया का क्या हाल था। दुनिया का हाल ये था कि भाई भाई को पहचानने वाला नहीं था। दुनिया का हाल ये था कि मजदूरों की मजदूरी नहीं दी जाती थी। दुनिया का हाल ये था कि जिसके घर में बेटी पैदा हो जाए वो अपनी बेटी को ज़मीन में जिंदा दफन कर देता था। दुनिया का हाल ये था कि जब किसी ज़मीन पर खून बहाया जाए तो उस खून को चाटने में ये लोग सोचते नहीं थे। ये दुनिया का हाल था। लेकिन क्या खूब बात कही है कि जो खुद न थे राह पर औरों के हादी बन गए, जो खुद न थे राह पर औरों के हादी बन गए। क्या नज़र थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया में आने से पहले न औरत का कोई मकाम था, बल्कि औरतों के बारे में तो लिखा कि उनको ऐसा जलील समझा जाता था कि जिसके घर में बच्ची पैदा होती उसको ज़मीन में जिंदा दफन कर दिया जाता था। और जब वो लड़कियों के मखसूस अयाम हैं, औरतों के मखसूस अयाम हैं जिनमें औरतें नापाक होती हैं, उस वक्त तो औरतों को जंगल में छोड़ देते थे। न औरतों का कोई मकाम था, सिर्फ औरतों को शहवत का निशाना बनाया जाता था। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को मोहब्बत भरी तालीम गुजारने की तालीम सिखलाई और हुजूर ने फरमाया, हुजूर ने औरत का ये मकाम बना दिया, हुजूर ने औरत को ये शान अता फरमा दी कि अगर ये औरत तेरी माँ है तो उसके कदमों के नीचे जन्नत है, अगर ये औरत तेरी बेटी है तो ये तेरी इज्जत है, अगर ये औरत तेरी बहन है तो ये भी तेरी इज्जत है, और अगर ये औरत तेरी बीवी है तो उसका खर्चा तेरे जिम्मे लाजिम है। हुजूर ने मकाम अता फरमा दिया। मजदूरों को कोई मजदूरी देने वाला नहीं था। आज मेरे प्यारे दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस दौर में तशरीफ़ लाए थे उस दौर को जमाने जाहिलियत कहा जाता है। यानी इतना बिगड़ा हुआ ज़माना कि उस ज़माने के लिए कोई अल्फाज नहीं है। लेकिन हुजूर ने आकर उम्मत को क्या मोहब्बत भरी ज़िंदगी गुजारने की तालीम दी है। तो आज से हम इरादा ये रखें, सबसे पहला एहसान अल्लाह का कि अल्लाह ने ईमान दे दिया, दूसरा एहसान कि अल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बना दिया, ये अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है। आज से हम इरादा करें कि अल्लाह हम सब की ज़िंदगी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक बन जाए। अल्लाह हम सबको सच्चा नबी का आशिक बना दे। अल्लाह हम सब की ज़िंदगी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पर मर मिटने के लिए तैयार हो जाए। इसलिए कि अल्लाह ने कुरान करीम में इंसान के पैदा होने का एक मकसद बयान किया है। दुनिया में कोई चीज़ बग़ैर मकसद के पैदा नहीं होती है। तुम दुकान लगाते हो बग़ैर मकसद के लगाते हो? अरे कोई ना कोई मकसद ज़रूर होता है ना। इसी तरीके से अल्लाह ने अपने बंदे को पैदा किया है, उसमें भी एक मकसद ज़रूर है। एक बात हमेशा याद रखना कि अल्लाह किसी का मोहताज नहीं है, ये हमारा यकीन है ना मेरे दोस्तों। बेशक ये हमारा यकीन है, ये हमारा ईमान है। अल्लाह की ज़ात सब कुछ कर सकती है, अल्लाह के अलावा कोई कुछ नहीं कर सकता। सारी चीज़ें अल्लाह की मोहताज है। अल्लाह चाहे तो हो सकता है,
अल्लाह ना चाहे तो कुछ भी नहीं हो सकता, ये हमारा यकीन और ये हमारा ईमान है। लेकिन जब अल्लाह ने इंसान को बनाया, क्यों बनाया? कुरान करीम में फरमाया वमा खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून। अल्लाह फरमाते मेरे इंसान और जिन्नात को पैदा करने का एक मकसद है कि वो मेरी इबादत करें। लियाबुदून ऐ लियारिफून, वो मेरी मान कर जिंदगी गुजारे। अब सारे बंदों की मंजिल मकसूद अल्लाह की ज़ात है। अरे बोलो कौन है? अल्लाह की ज़ात है। जिसने अल्लाह को पहचान लिया उसने सारी दुनिया की कामयाबी को हासिल कर लिया, आखिरत की कामयाबी को हासिल कर लिया। और दुनिया में रहकर जो अल्लाह को ना पहचान सका, जो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक ज़िंदगी न गुजार सका, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके को तोड़कर ज़िंदगी गुजारता है, वो दुनिया की ज़िंदगी में भी नाकाम है, आखिरत की ज़िंदगी में भी नाकाम है। अब हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से ये सवाल कर ले, इलाहुल आलमीन हम तुझसे मोहब्बत करना चाहते हैं। अल्लाह से मोहब्बत करोगे इंशाअल्लाह? अल्लाह से मोहब्बत करनी चाहिए ना, इसलिए कि अल्लाह हमारा माबूद, जिसने हमें बगैर मांगे माँ के पेट से ईमान दे दिया, बगैर मांगे अल्लाह ने कभी हमें भूखा नहीं रखा, कभी प्यासा नहीं रखा, हर वक्त अल्लाह ने खिलाया। मानकर ज़िंदगी गुजारी तब भी खिलाया, नाफरमानी करके ज़िंदगी गुजारी तब भी खिलाया। तो उस अल्लाह से मोहब्बत नहीं करनी चाहिए? करनी चाहिए ना मेरे दोस्तों। अब हम कुरान करीम से पूछे, अल्लाह ने फरमाया कुल मेरे महबूब इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो, अगर तुम अल्लाह से ताल्लुक जोड़ना चाहते हो, अगर तुम अल्लाह के करीब होना चाहते हो, अगर तुम अपनी मंजिल मकसूद अल्लाह की दात को बनाना चाहते हो, तो उसके लिए क्या रास्ता है? अल्लाह फरमाते मेरे बंदो, अगर तुम मुझसे मोहब्बत करना चाहते हो तो उसका एक रास्ता है। वो रास्ता कौन सा है? फत्तबिउनी, मेरे महबूब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक ज़िंदगी गुजारोगे तो तुम मेरे महबूब बन जाओगे। और कुरान करीम के दूसरे मकाम पर अल्लाह फरमाते लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, अल्लाह फरमाते मेरे बंदो, मेरे महबूब को मैंने तुम्हारी तरफ एक नमूना बनाकर भेजा है। मेरे महबूब ने सारी ज़िंदगी गुजारने का नमूना सिखलाया, नमाज का नमूना सिखलाया, रोज़े का नमूना सिखलाया, ज़कात देने का तरीका सिखलाया। यहाँ तक के मेरे दोस्तों, मैं तो कहता हूँ हमारे नबी वो नबी है जिन्होंने शादी का भी तरीका सिखलाया है कि अगर तुम्हें शादी करनी है और तुम्हारी बीवी उम्र में तुमसे बड़ी है तो देखो हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के शोहर का बर्ताव क्या है, अगर तुम्हारी बीवी उम्र में तुमसे छोटी है तो देखो हजरत आयशा सिद्दीका के शोहर का बर्ताव क्या है, अगर तुम अपनी बेटी की शादी करना चाहते हो तो देखो हजरत फातिमा के अब्बा का बर्ताव क्या है। और अगर हम अपने रिश्तेदारों के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं और हम दावत की मेहनत में लगे हैं, अल्लाह के रास्ते की मेहनत में लगे हैं, अल्लाह के दीन की मेहनत में लगे हैं, अल्लाह के पैगाम को लोगों तक पहुंचाने की मेहनत में लगे हैं, और उस मेहनत में हमारी कोई मुखालफत करता है, हमारा कोई मजाक उड़ाता है, हमारी कोई बुराई करता है, अल्लाह फरमाते फिक्र न करो, मेरे महबूब के मक्के की 13 साल ज़िंदगी को सामने ले आओ कि मेरे महबूब मक्के की 13 साल ज़िंदगी में लोगों को ईमान की तरफ बुलाते रहे, लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाते रहे, लोगों को हक का पैगाम पहुंचाते रहे। और ये अबू जहल और अबू लहब पूरी ज़िंदगी मुखालफत ही करते रहे। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन से हम ये सवाल कर रहे हैं कि इंशाअल्लाह, कहो इंशाअल्लाह, कि आज से हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को बनाएंगे। अब अल्लाह से पूछो कि अल्लाह तू हमारे साथ क्या सलूक करेगा। अल्लाह हमने इरादा कर लिया है कि आज से तेरे महबूब के तरीके के मुताबिक ज़िंदगी गुजारनी है, आज से तेरे महबूब के तरीके को अपनी ज़िंदगी में दाखिल करना है, तो तू हमारे साथ क्या सलूक करेगा? अल्लाह फरमाते युहिब्बुकुमुल्लाह, मेरे बंदू मैं तुमसे मोहब्बत करने लगूंगा।
क्या फरमाया, मेरे बंदों मैं तुमसे मोहब्बत करूंगा। और मेरे प्यारे दोस्तों एक बात सुन लो, आवाज़ पहुंच जाएगी, तवज्जो से सुनो मेरे प्यारे दोस्तों। बुखारी शरीफ में रिवायत मौजूद है कि जब अल्लाह किसी बंदे से मोहब्बत करते हैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन जिब्रील अमीन से फरमाते हैं, जिब्रील मैं फुला बंदे से मोहब्बत करता हूँ, तुम भी उससे मोहब्बत करो। जिब्रील अमीन उस बंदे से मोहब्बत करने लगते हैं, यहाँ तक के जिब्रील अमीन आसमान के फरिश्तों में ऐलान करते हैं कि अल्लाह का फुला बंदा जिससे अल्लाह मोहब्बत करते हैं मैं भी मोहब्बत करता हूँ, लिहाजा तुम भी मोहब्बत करो। आसमान के फरिश्ते उससे मोहब्बत करने लगते हैं, यहाँ तक कि ज़मीन में उसके लिए मकबूलियत डाल दी जाती है, वो अल्लाह का मकबूल बंदा बन जाता है। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन से ये सवाल कर ले कि इलाहुल आलमीन हमारी तो सारी जिंदगी नाफरमानियों में गुजर गई है, हमारी तो सारी जिंदगी तेरे महबूब के तरीके को तोड़ने में गुजर गई है, हमारी तो सारी जिंदगी नमाजों को छोड़ने में गुजरी है, अब तू हमसे मोहब्बत कैसे करेगा। तो अल्लाह ने फरमाया वयगफिर लकुम ज़ुनूबकुम। अल्लाह फरमाते मेरे बंदो अगर तुम निज़ाम ज़िंदगी अपनाओगे, अगर तुम इबादत मेरी करोगे और इताअत मेरे महबूब की करोगे तो मैं तुम्हारे गुनाहों को भी माफ़ कर दूंगा। वल्लाहु गफूरुर रहीम। अल्लाह के सिवा माफ़ करने वाला कोई नहीं, अल्लाह के सिवा रहम करने वाला कोई नहीं। तो आज से यहाँ पर बैठकर मैं भी इरादा करूँ, आप भी इरादा करें कि हम सब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को बनाएंगे इंशाअल्लाह। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सारी ज़िंदगी हमसे मोहब्बत की है, सारी ज़िंदगी हमारे लिए हुज़ूर रोए हैं, सारी ज़िंदगी हमारे लिए हुज़ूर तड़पे हैं, सारी ज़िंदगी हुज़ूर ने हमारे लिए अल्लाह से मांगा है। और आज वो हुज़ूर का उम्मती पाँच वक्त की नमाज़ पढ़ने को तैयार ना हो, वो कैसे हुज़ूर से मोहब्बत कर सकता है। आज वो हुज़ूर का उम्मती नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के सामने झुकने वाला ना हो, वो कैसे हुज़ूर से मोहब्बत कर सकता है। मेरे प्यारे दोस्तों एक बात सुनना, तवज्जो से सुनो इस बात को। एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा है, एक देहात के रहने वाले एक शख्स अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और हाथ में एक मरी हुई गो है, वो एक चिपकली के मानिंद बड़ा जानवर होता है जिसको लोग जमाना जाहिलियत में लोग खाते थे, अरब लोग खाते थे, तो वो शिकार करके लाया है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने यूँ फेंक दी और कहा कि मोहम्मद अब वाकईतन नबी है। अरे बोलो अल्लाह के रसूल सच्चे नबी थे कि नहीं मेरे दोस्त? सच्चे नबी थे, लेकिन वो देहाती कहता है कि अब वाकईतन अल्लाह के नबी है, मैं आपको नबी मानता नहीं हूँ, हाँ अगर ये मेरी मुर्दा गो, ये मेरी मरी हुई गो अगर आपको नबी मान ले तो मैं आपको नबी मान लूँगा, अगर ये आपकी नबूवत की गवाही दे दे, आपको ये नबी मान ले तो मैं आपको नबी मान लूँगा। ज़िंदा जानवर बात कर सकता है? अरे बोलो ना, बात कर सकता है? ज़िंदा जानवर में अल्लाह ने ये ताकत रखी है कि बात करे, और ये तो शिकार करके लाया है, मुर्दा गो है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत वाली नज़र ने क्या असर किया, सिर्फ आपने देखा है और कहा या गब, गो को अरबी में गब कहते हैं, कि ए गब, अब गो ने अपनी आँखों को खोला है और कहा कि लब्बैक व सादैक, लब्बैक व सादैक, अल्लाह के रसूल मैं हाजिर हूँ, मेरी बहुत बड़ी खुशकिस्मती है कि आप मुझसे बात कर रहे हैं, आप मुझसे कलाम कर रहे हैं, ए कयामत के दिन को जीनत बख्शने वाले फरमाइए क्या हुक्म कर रहे हैं, आप क्या हुक्म करना चाहते हैं। उस वक्त हमारे नबी ने फरमाया मन ताबुद, किससे कहा? मुर्दा गो से कहा, मन ताबुद, तू किसकी इबादत करती है, तू किसके सामने अपनी माथा अपने माथे को झुकाती है, अपनी पेशानी को झुकाती है? तो वो क्या गो क्या कहती है, मन फिस समाई अर्शु हूँ। अरे गो कहती है कि मैं तो इबादत करती हूँ उस रब्बुल आलमीन की जिसका अर्श आसमानों में है, उस रब्बुल आलमीन की वफिल अर्जी सुल्तानुहु, उस रब्बुल आलमीन की जिसकी हुकूमत
जिसकी सल्तनत ज़मीन में है, वफिल बहरी सबीलुहू, जिसके बनाए हुए रास्ते जिसके बनाए हुए रास्ते समंदर में हैं, वफिल जन्नती रहमतुहू, और जिसकी रहमत जन्नत में है, वफिल नारी कौबहू, और जिसका अदाब जहन्नम में है। गो कहती है कि मैं तो इबादत करती हूँ उस रब्बुल आलमीन की जो तमाम मखलूक का पैदा करने वाला है, जो तमाम कायनात को पैदा करने वाला है, और आज का मुसलमान अल्लाह ने ईमान वाले घर में पैदा किया है, अल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया है, उसके बावजूद 5 वक्त की नमाज पढ़ने को तैयार नहीं है, उसके बावजूद अल्लाह के घर में आने को तैयार नहीं है, उसके बावजूद अल्लाह के रास्ते की मेहनत को अपनाने के लिए तैयार नहीं है, उसके बावजूद अल्लाह ने इतना माल दिया, अल्लाह ने मालदार बनाया, ज़कात निकालने को तैयार नहीं है, उसके बावजूद दुनिया की मोहब्बत में ऐसा मुब्तला है कि कुर्बानी के अय्याम में कुर्बानी करने को तैयार नहीं है। हुज़ूर ने फिर सवाल किया, किससे? उस गो से। मन अना, अपने बारे में सवाल किया कि मैं कौन हूँ? किससे पूछ रहे? हुजूर, मुर्दा गो से, जो मरी हुई है। जिंदा जानवर तो कभी बात नहीं कर सकता है, लेकिन मुर्दा गो से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलाम फरमाया और पूछा, मन अना, मैं कौन हूँ? गो क्या कहती है? अंत रसूल रब्बिल आलमीन, आप अल्लाह के रसूल हैं, आप सच्चे नबी हैं, व खातमन नबीयीन, और अब आपके बाद कोई नबी आने वाला नहीं है, अब आपके बाद कोई पैगंबर आने वाला नहीं है, अब आपके बाद कोई रसूल आने वाला नहीं है। उसके बाद आखिरी जो बात गो ने कही है, आज अगर हम उस बात पर अमल करेंगे, अल्लाह हम सबको दुनिया की ज़िंदगी में भी कामयाबी नसीब फरमाएगा और आखिरत की ज़िंदगी में भी कामयाबी नसीब फरमाएगा। आगे क्या बात कही है गो ने? कद अफलहा मन सद्दकका, जिसने आपको सच्चा नबी मान लिया, जिसने आपके तरीके के मुताबिक ज़िंदगी गुजारी, जिसने आपके तरीके के मुताबिक अपनी सारी ज़िंदगी को बना लिया, वो दुनिया की ज़िंदगी में भी कामयाब है और आखिरत की लामहदूद ज़िंदगी जो कभी ख़त्म होने वाली नहीं है उस ज़िंदगी में भी कामयाब है। वक़द ख़ौब मन कज़्ज़बका, और जिसने आपको झुटला दिया, जिसने आपकी बातों को न माना, जिसने आपके तरीक़ों को न माना, वो दुनिया की ज़िंदगी में भी नाकाम है, आखिरत की ज़िंदगी में भी नाकाम है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, दुनिया की ज़िंदगी थोड़े दिनों की ज़िंदगी है, असल ज़िंदगी आखिरत की है। इसका मतलब ये नहीं है कि तुम दुनिया कमाना छोड़ दो, ये बात याद रखना। दुनिया कमाओ, कारोबार करो, हलाल रोज़ी को तलाश करो, हराम की तरफ मुतवज्जे न हो। बल्कि हुज़ूर ने क्या फरमाया? अत्ताजिरु सदूकुल अमीन यौमल क़ियामा मान नबीयीन व सिद्दीकीन व शुहदा। अल्लाहु अकबर, क्या मकाम दे दिया! नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे नबी थे कि नहीं मेरे दोस्त? अरे बोलो, आपकी बात गलत हो सकती है, इसलिए कि कुरान करीम ने फरमाया, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुहा। अल्लाह फरमाते, मेरे महबूब कभी अपनी मर्ज़ी से नहीं बोलते, मेरे महबूब कभी अपनी मर्ज़ी से कलाम नहीं करते, मेरे महबूब कभी अपनी मर्ज़ी से बात नहीं करते, मेरे महबूब जो भी बोलते हैं ज़ुबान मेरे महबूब की होती है, कलाम तो खुद रब्बुल आलमीन का होता है, तो अल्लाह का कलाम है। तो हुजूर ने क्या फरमाया? अत्ताजिरु सदूकुल अमीन, तिजारत करने वाला, कारोबार करने वाला, दुकान चलाने वाला, खेती करने वाला, हलाल कमाई को तलाश करने वाला, कयामत में नबियों के साथ खड़ा किया जाएगा। किसके साथ? नबियों के साथ। नबी अल्लाह के वो बंदे जिनका कोई गुनाह नहीं, कयामत में नबियों के साथ खड़ा किया जाएगा। मान नबीयीन व सिद्दीकीन, सच्चों के साथ, सच्चे लोगों के साथ खड़ा किया जाएगा। व शुहदा, और शहीदों के साथ खड़ा किया जाएगा। कौन सा तिजारत करने वाला? जो अमानतदारी के साथ तिजारत करता है, सच बोलकर तिजारत करता है, झूठ नहीं बोलता है। तो इससे मालूम हुआ, दुनिया का कमाना कोई गुनाह नहीं है। अरे बोलो, दुनिया का कमाना कोई गुनाह नहीं है। बल्कि मुसलमान मालदार हो सकता है, मुसलमान मालदार हो सकता है, दुनियादार नहीं हो सकता। आज हम दुनियादार हो गए, हम मालदार नहीं हैं,
हम दुनियादार हैं। पहले के लोग ऐसे थे जो जीने के लिए माल कमाते थे, जीने के लिए कारोबार करते थे, और आज का ज़माना ये है कि हम कारोबार करने के लिए जी रहे हैं, हम दुनिया को बटोरने के लिए जी रहे हैं, चाहे हलाल से आवे या हराम से आवे। आज हमारा मिजाज ये है। मेरे प्यारे दोस्तों, बगदाद में एक शख्स था, वो ताज़ा रोटी 1 रुपये में बेचता था और बासी रोटी 2 रुपये में बेचता था। आप कभी ऐसा करते हो? ताज़ा रोटी 1 रुपये में कोई लेगा और बासी रोटी 2 रुपये में कोई नहीं लेगा। अब वो सोचे कैसा पावली आदमी है, कैसा बेवकूफ़ आदमी है कि ताज़ा रोटी 1 रुपये में और बासी रोटी 2 रुपये में। किसी ने कहा, भाई ये तू क्यों करता है? हालांकि होना तो ये चाहिए था कि तू ताज़ा रोटी 2 रुपये में बेचता और बासी रोटी 1 रुपये में बेचता। तो वो क्या कहता है, क्या कहता है? तुमने ये देखा कि ये रोटी ताज़ा है इसलिए मैं 1 रुपये में बेचता हूँ, और ये बासी रोटी है ये 2 रुपये में बेचता हूँ। तो तुम तो ये देख रहे हो कि ताज़ा रोटी होने की वजह से 2 रुपये होने चाहिए और बासी रोटी होने की वजह से 1 रुपया होना चाहिए, लेकिन मैं ये देख रहा हूँ कि ये बासी रोटी जो है वो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से 1 दिन ज़्यादा करीब है, इस वजह से मैं उसको 2 रुपये में बेचता हूँ। पहले के लोगों का मिजाज ये था। इसलिए मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह ने फरमाया माल कमाना कोई गुनाह नहीं। बोलो माल कमाओगे इंशाल्लाह, बहुत माल कमाओ, दुनिया बहुत कमाओ। कुरान कहता है माल कमाओ, हलाल रोजी को तलाश करो, हराम से बचो। लेकिन ये माल अगर हमें नमाजों से गाफिल करता है, ये माल अगर हमें अल्लाह की मोहब्बत से गाफिल करता है, ये माल अगर हमें नबी की मोहब्बत से गाफिल करता है। कुरान कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम, ए ईमान वालो, तुम्हें माल तो मिल गया, तुम्हें दौलत तो मिल गई, तुम्हें दुनिया में औलाद मिल गई, लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि ये माल तुम्हें हलाक कर देवे, ये माल तुम्हें अल्लाह के जिक्र से गाफिल कर देवे, ये माल तुम्हें नमाजों से गाफिल कर देवे, ये माल तुम्हें अल्लाह के रास्ते की मेहनत से गाफिल कर देवे। और कुरान आगे कहता है वमन यफअल ज़ालिक, अगर किसी ने उसको माल ने अल्लाह की मोहब्बत से गाफिल कर दिया, अगर किसी को उसके माल ने नमाजों से गाफिल कर दिया, अगर किसी को उसके माल ने अल्लाह के रास्ते की मेहनत से गाफिल कर दिया, फऊलाइक हुमुल खासिरून, दुनिया और आखिरत में उससे बढ़कर नुकसान उठाने वाला कोई नहीं है। तो मेरे दोस्तों, माल कमाना चाहिए। अब बहुत जल्दी बात ख़त्म करनी है, लेकिन एक बात आपको बतलाना ज़रूरी समझता हूँ। आप ये समझते हैं कि एक तरफ तो मौलाना कहते हैं माल कमाओ लेकिन दुनिया की मोहब्बत पैदा मत करो, ये कैसे हो सकता है? इंसान दुनिया में रहता है तो दुनिया में खाएगा भी पिएगा भी, जाहिर बात है औलाद में रहेगा तो औलाद की मोहब्बत भी तो होगी, माल कमाएगा माल की मोहब्बत भी होगी। फिर भी आप लोग कहते हो कि माल कमाओ मालदार बनो लेकिन दुनिया की मोहब्बत अपनी अपने सीने में दाखिल ना करो, ये कैसे हो सकता है? मैं आपको बतलाता हूँ, एक मिसाल से बतलाता हूँ। एक घर ऐसा है जिसमें रहने का कोई ठिकाना नहीं है, मतलब कच्चा घर है लेकिन उसमें सारी चीज़ें मौजूद हैं, गुसलखाना भी मौजूद है, टॉयलेट भी मौजूद है, ये सारी चीज़ें मौजूद है। और एक वो घर है जिसमें एसी भी है, फर्स्ट रूम सेकंड रूम थर्ड रूम सारी सुविधा मौजूद है, लेकिन टॉयलेट ना हो तो उस घर में गुजारा हो सकता है? अरे बोलो ना, हो सकता है उस घर में गुजारा? चूँकि एक बसरी तकाजा है, अगर टॉयलेट नहीं है तो उस घर में गुजारा नहीं हो सकता। और वो घर है जिसमें एसी नहीं लगा हुआ, सीधा साधा पत्रे का घर है लेकिन उसमें सारी सुविधा मौजूद है तो उस घर में गुजारा हो सकता है। आपने शायद यहाँ के शहरों में देखा हो ना देखा हो, लेकिन हमने गुजरात में हमारे अहमदाबाद शहर में कई जगह पर देखा है कि टॉयलेट में पंखा लगा हुआ रहता है ताकि हजरत बैठे तो उनको गर्मी ना लगे, इसलिए पंखा लगाया जाता है। यहाँ का तो मुझे मालूम नहीं है। तो अब देखो एक बात, टॉयलेट एक ज़रूरी चीज़ है, ये मिसाल से बात अच्छी तरीके से समझ में आती है इसलिए मैं समझा रहा हूँ। टॉयलेट एक ज़रूरी चीज़ है, अगर किसी ने अच्छा सा बंगला बनाया और उसमें अच्छे से अच्छा टॉयलेट बनाया, उसमें अच्छे से अच्छी सीट बनाई, पंखा बनाया,
कोई अपने जॉब पर जाकर, कोई अपनी दुकान पर जाकर कभी ये सोचता है कि मैंने टॉयलेट में बहुत अच्छी सीट बनाई है, कुछ देर मुड़ फ्रेश करने के लिए वहाँ बैठूँगा? आज तक कभी किसी ने ये ख्याल किया? कोई नहीं, क्योंकि उसकी मोहब्बत हमारे दिल में नहीं है। हालांकि है ज़रूरत की चीज़, लेकिन मोहब्बत दिल में नहीं है। इसी तरीके से दुनिया का कमाना ज़रूरी है, दुनिया का माल हासिल करना ज़रूरी है, उसकी मोहब्बत भी हमारे दिल में नहीं आनी चाहिए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये माल की बहुत बड़ी जिम्मेदारियां है। अल्लाह ने जिसको माल दे रखा है वो ज़कात भी अदा करे, कुर्बानी भी अदा करे। अब कुर्बानी के मुतालिक बहुत सारी बातें थी, कुर्बानी का महीना आने वाला है, आप ईद के दिन जहाँ भी ईद की नमाज़ पढ़ोगे वहाँ बातें सुनोगे इंशाअल्लाह, और कुर्बानी के फ़ज़ाइल भी बड़े हैं। इसलिए कि आप एक बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जैसे हम अंग्रेज़ी महीने को देखते हैं, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, ये सब महीने, इसी तरीके से इस्लामी महीने मुहर्रम का महीना शुरू होता है और जिल हिज्जा का महीना ख़त्म होता है। अगर हम मुहर्रम के महीने को उठाएं तो मुहर्रम के महीने की भी दास्तान कुर्बानी है। इसलिए कि हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने वो कुर्बानी दी है कि कयामत तक कोई नहीं दे सकता है, हम में से कोई कयामत तक नहीं दे सकता है, हज़रत हुसैन ने वो कुर्बानी दी है। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जिल हिज्जा के महीने में वो कुर्बानी पेश की है, वो हम में से कयामत तक कोई पेश नहीं कर सकता है। कोई करेगा अपने बेटे को ज़िबा? हज़रत इब्राहिम को हुक्म हुआ था ना अपने बेटे को ज़िबा करने का, कि बेटे को ज़िबा करो, ये तो अल्लाह का एहसान है कि अल्लाह ने दुम्बा ला कर रख दिया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस महीने में मुहर्रम का महीना भी बड़ा मुबारक है, उस महीने में भी कुर्बानी की दास्तान है। जिल हिज्जा का महीना भी मुबारक है, इस महीने में भी कुर्बानी की दास्तान है। लेकिन आज मेरा सवाल ये, आपका सवाल ये कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तमाम लोगों से वाकिफ़ है, अल्लाह तमाम की रग को जानने वाला है, फिर भी अल्लाह अपने बंदे से कुर्बानी क्यों चाहता है? एक बात मुझे बतलाओ, आप समझदार लोग मुझे नज़र आते हैं, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब हुक्म मिला कि अपने बेटे को ज़िबा करो, तो अल्लाह को नहीं मालूम था कि हज़रत इब्राहिम इम्तिहान में कामयाब नहीं होंगे। अल्लाह तो जानता था कि हज़रत इब्राहिम कामयाब ही होने वाले हैं, फिर भी इतनी सारी मेहनत की ज़रूरत क्या थी? अल्लाह तो जानता ही था ना। ऐसा हम इम्तिहान किसका लेते हैं? जिसके हाल से वाकिफ नहीं होते, जिसकी खबर नहीं होती उसका इम्तिहान लिया जाता है। लेकिन उसका क्या इम्तिहान जिसके बारे में हमें इल्म है, हम उसको क्या आजमाएं? हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो शख्स है, अल्लाह के रसूल के लाडले नवास है, हर वक्त अल्लाह के रसूल ने प्यार किया, हर वक्त अल्लाह के रसूल ने मोहब्बत से बूसे दिए। उनको कुर्बानी का, उनके साथ क्या सलूक किया गया, उन्होंने कैसी कुर्बानी पेश की? तो क्या अल्लाह हज़रत हुसैन के हाल से वाकिफ़ नहीं था? अल्लाह तमाम बंदों के हाल से वाकिफ़ है, लेकिन कुर्बानी अल्लाह इसलिए चाहते हैं कि अल्लाह अपने बंदे से कुर्बानी लेकर उस बंदे के दर्जा को बुलंद करना चाहते हैं। किसी को ऊंचा मकाम देना होता है ना, तो उसके लिए बहुत सारी मेहनत होती है। ऐसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मोहब्बत थी कि नहीं थी? अरे बोलो ना, थी ना मोहब्बत, अल्लाह को सबसे ज़्यादा मोहब्बत थी। फिर भी अल्लाह के रसूल ख़ुद फरमाते हैं कि इस दीन के खातिर, इस ईमान के खातिर जितना मुझे सताया गया, जितना मुझे धमकाया गया, जितना मुझे परेशान किया गया, इतना किसी नबी को नहीं किया गया, इतना किसी पैगंबर को नहीं किया गया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज से हम बैठने वाले इस बात का पक्का इरादा करें कि हम अपनी सारी ज़िंदगी, अपने घर के मामला थे, अपनी माशरत है, अपने अखलाक है, अपनी सारी ज़िंदगी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक बनाएंगे इंशाअल्लाह। मेरे प्यारे दोस्तों, हुजूर के तरीके पर ज़िंदगी गुजारोगे, अल्लाह दुनिया की ज़िंदगी में भी कामयाब करेगा, और आखिरत की लामहदूद ज़िंदगी, जिस ज़िंदगी में कोई काम नहीं आएगा, मैंने शुरू में बताया कयामत के मैदान में कोई किसी का साथ देने को तैयार नहीं होगा, उस वक्त भी कामयाबी नसीब मिलेगी। इसलिए कि मेरे दोस्तों, हमारे नबी ने तो अपनी उम्मत से बहुत मोहब्बत की है, अपनी उम्मत से बहुत प्यार किया,
यहाँ तक के कयामत का मैदान कायम होगा। आपने सुना ना, कयामत में कोई किसी के काम आने को तैयार नहीं। उस वक्त तो हज़रत आदम अलैहि सलातु वसलाम जो बहुत ऊंचे दर्जे के नबी, सबसे पहले नबी, उनकी ज़ुबान पर होगा या रब्बना नफ्सी नफ्सी, या रब्बना नफ्सी नफ्सी। हज़रत नूह अलैहि सलातु वसलाम की ज़ुबान पर होगा या रब्बना नफ्सी नफ्सी। हज़रत दाऊद अलैहि सलातु वसलाम की ज़ुबान पर होगा या रब्बना नफ्सी नफ्सी। हज़रत नूह अलैहि सलातु वसलाम, दुनिया में जितने भी अंबिया किराम आए, तमाम के तमाम अंबिया किराम पुकार उठेंगे, ए अल्लाह मुझे बचा ले, ए अल्लाह मुझे बचा ले, ए अल्लाह मुझे बचा ले। उस वक्त हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में होंगे। अल्लाह फरमाएंगे, मेरे महबूब, सारे नबियों ने अपने मुतालिक मांगा है, आप भी तो मांगे, क्या मांगना चाहते हैं? आप भी तो सवाल करें कि आप क्या सवाल करना चाहते हैं? उस वक्त हमारे नबी की जुबान पर होगा या रब्बना उम्मती उम्मती। सबको अपनी फिक्र है, मुझे मेरी उम्मत की फिक्र है। तो इस नबी के साथ वफादारी करनी चाहिए या गद्दारी करनी चाहिए? वफादारी क्या है? क्या हुज़ूर के तरीके के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को बना ले। और मेरे प्यारे दोस्तों, दुनिया में से हर एक इंसान जाने वाला है, अरे जाने वाला है ना, हर इंसान को मरना है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनकी शान ये है, जिनका मकाम ये है कि अगर आसमान की तरफ, चाँद की तरफ इशारा कर दे उंगली का, तो अल्लाह चाँद के दो टुकड़े कर देवे, ज़मीन में उंगलियों को बिछा देवे तो ज़मीन में से पानी के चश्मे बहना शुरू हो जावे और उस पानी से 1400 सहाबा इकराम पानी पी ले। अरे मेरे दोस्तों, ये ऊंचा मकाम और ये ऊंची शान, फिर भी हमारे नबी दुनिया से तशरीफ़ ले गए हैं, आप भी दुनिया से तशरीफ़ ले गए हैं। मैं आखिर एक बात बतलाना चाहता हूँ कि अल्लाह के रसूल के एहसान हम पर देखो, और आज हम नबी के साथ क्या सलूक करते हैं, आज हमने नबी के साथ कितनी गद्दारी कर ली। आखिरी वक्त है, अल्लाह के रसूल ने यही जिलहिजा का महीना आखिरी हज फरमाया। आखिरी हज फरमाने के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा वापस तशरीफ़ लाए। आप पर बीमारी बढ़ती जा रही है, आपकी बीमारी के आखिरी दिन हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा, जो हमारे आका की बीवी है, उसके घर में गुजर रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख्त बीमार है, दरवाज़े पर कोई दस्तक दे रहा है। क्या दस्तक दे रहा है? हल अदखलू कफिल बईत, क्या मुझे घर में आने की इजाज़त है? हज़रत फ़ातिमा आपकी बेटी मौजूद है, आप पर बेहोशी तारी हो रही है। हज़रत फ़ातिमा बोल उठी, ये ऐसा देहाती कौन आया है, मेरे अब्बा की जान निकल रही है, मेरे अब्बा परेशान है, और उसको इजाज़तों की पड़ी है, ये इजाज़त लेना चाहता है। जैसे हमारे घर में भी कोई बीमार हो और कोई इस तरीके का मामला करे तो हमारा दिल भी धड़कने लगता है। अगर हमें अपनी माँ से मोहब्बत है, हमें अपने बाप से मोहब्बत है, और अल्लाह के रसूल तो वो नबी है जिनको अल्लाह से मोहब्बत थी और अल्लाह को खुद को नबी से मोहब्बत थी। अल्लाह के रसूल को होश आ गया और फरमाया, मेरी बेटी फातिमा, तुम किसको देहाती कह रही हो, तुम किसको गवार कह रही हो? ये तो वो है जिसने आज तक कभी किसी से इजाज़त नहीं ली, ये तेरे अब्बा का मकाम है कि इजाज़त ली जा रही है। वो कौन थे? हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मलकुल मौत, मौत का फरिश्ता घर में आ रहा है। किसके घर में? हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिससे बढ़कर अल्लाह की कसम किसी की शान नहीं हो सकती। वो नबी, सुनना मेरे दोस्तों, एहसान सुनो, और आज हम अपने दिल में देखें कि हमने कितनी नबी के साथ गद्दारी की है, हमने कितने नबी के दिल को दुखाया है, हमने कितना नबी को परेशान किया है, हमने कितने नबी के साथ गलत सलूक किए हैं। हज़रत इज़राइल आए हैं, आकाए दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा की रूह निकाल रहे हैं, रूह निकाल कर घुटने के करीब पहुँचे। हदीसों में मौजूद है कि बाज़ मरतबा जब बंदे के आमाल सही नहीं होते तो उसकी रूह को घुटने में रोक कर अजाब दिया जाता है, पेट में रोक कर अजाब दिया जाता है, सीने में रोक कर अजाब दिया जाता है। लेकिन ये नबी जिनकी शान अल्लाह ने क्या ऊंची कर दी कि कुरान कहता है वरफाना अलक ज़िक्र, मेरे महबूब, हमने आपके तस्करे को क़यामत तक के लिए ज़िंदा कर दिया। रूह निकालते निकालते घुटने के करीब पहुँचे हैं। अल्लाह के रसूल फरमाते, इज़राइल, मुझे सख्त तकलीफ़ हो रही है, ज़िंदगी में कभी इतनी तकलीफ़ नहीं हुई, ऐसी तकलीफ़ आज मुझे हो रही है।
हालांकि हमारे नबी फरमाते हैं कि इस दीन के खातिर, इस ईमान के खातिर जितना मुझे सताया गया, जितना मुझे धमकाया गया, आपको ताइफ में पत्थर मारे गए, फिर भी आपने कभी उम्मत को बुरा ना कहा, आपके बाद उहद के मैदान में शहीद किए गए, फिर भी आपने कभी उम्मत को बुरा ना कहा, आपको लोगों ने गालियां दी, उसके बावजूद भी आपने उम्मत के साथ बुरा सलूक ना किया, आपके रास्ते में कांटे बिछाए गए, उसके बावजूद भी आपने लोगों के साथ गलत सलूक ना किया, लेकिन मुझे सख्त तकलीफ होती है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, इज़राइल मुझे सख्त तकलीफ होती है। इज़राइल ने फरमाया, अल्लाह के रसूल मेरी क्या मजाल है, मेरी क्या हिम्मत है कि मैं आपको तकलीफ पहुंचाऊं, मेरी क्या ताकत है कि मैं आपको तकलीफ पहुंचाऊं। हमारे नबी फरमाते, इज़राइल मैं जानता हूं तू मुझे तकलीफ पहुंचाना नहीं चाहता, मैं जानता हूं तू मुझे दुख देना नहीं चाहता, उसके बावजूद मैं इतना सख्त परेशान हूँ कि ज़िंदगी में कभी इतनी तकलीफ़ मुझे नहीं पहुँची। इज़राइल आज मेरी एक दरख्वास्त है, इज़राइल आज मेरी एक ख्वाहिश है, इज़राइल आज मेरी एक तमन्ना है, उस तमन्ना को पूरी करोगे, उस तमन्ना को कबूल करोगे। हमारे नबी फरमाते हैं, तुम मुझे तकलीफ़ पहुँचाना नहीं चाहते, उसके बावजूद इतनी तकलीफ़ हो रही है, तुम मेरे वो गुनहगार उम्मती जिनके आमाल सही नहीं होंगे, जो नमाज़ों को छोड़कर आए होंगे, जो रोज़ों को छोड़कर आए होंगे, जो ज़कात को छोड़कर आए होंगे, जो कुर्बानी को छोड़कर आए होंगे, उनके साथ तू क्या सलूक करेगा, उनको तू क्या तकलीफ़ पहुँचाएगा। इसलिए इज़राइल आज मेरी एक दरख्वास्त है कि मेरी उम्मत को जितनी तकलीफ़ पहुँचानी है, आज वो सारी तकलीफ़ मैं मोहम्मद के सीने पर ख़त्म कर दे, मेरी उम्मत को तकलीफ़ मत पहुँचाना। कितना ऊँचा एहसान है मेरे दोस्तों, आखिरी वक्त में ये कैफियत होती है कि बेटा बाप को पहचानने के लिए तैयार नहीं होता, बाप बेटे को पहचानने के लिए तैयार नहीं होता। हजरत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह तआला अन्हा, जो हमारे आका की बीवी है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाली है, हजरत आयशा फरमाती है, आपका आखिरी वक्त था, हर वक्त होठ हरकत कर रहे थे और उस वक्त मैं कान लगा कर सुनती थी तो आपकी ज़ुबान पर एक ही बात थी, रब्बी हबली उम्मती, मौला मेरी उम्मत को माफ़ कर देना, मौला मेरी उम्मत को माफ़ कर देना, मौला मेरी उम्मत को माफ़ कर देना। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज उस नबी को हम तकलीफ़ पहुंचा रहे हैं जो ताइफ में पत्थर खाकर भी उम्मत के लिए बद्दुआ नहीं करते, उस नबी को हम तकलीफ़ पहुंचा रहे हैं जो उहद में पत्थर खाकर उम्मत को बद्दुआ नहीं देते, और आखिरी वक्त में वो जिम्मेदारी ली है, आखिरी वक्त में वो दरख्वास्त की है कि अल्लाह की कसम अगर हमारे नबी ने ये दरख्वास्त न की होती, हमारी रूह निकलना बड़ा मुश्किल हो जाता। इसलिए आज से इरादा करो, कहो इंशाअल्लाह कि हम अपनी ज़िंदगी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक बनाएंगे इंशाअल्लाह। जितनी ज़िंदगी गफलत में गुजरी है, अल्लाह से माफ़ी मांगेंगे इंशाअल्लाह, और जो ज़िंदगी अल्लाह ने बाकी रखी है सही तरीके से ईमान के साथ गुजारेंगे इंशाअल्लाह, इसलिए कि अल्लाह माफ़ करने वाला है। अल्लाह ने बड़े बड़े गुनहगारों को माफ़ किया है, मेरे प्यारे दोस्तों अल्लाह माफ़ करने वाला है। आज एक बात तो फाइनल है कि हम सब गुनहगार हैं, अरे है ना मेरे दोस्तों, हम सब गुनहगार हैं। इसलिए कि हमारे नबी ने फरमाया, कुल्लुकुम खत्ताउन, ए मेरे साहबा तुम सब के सब गुनहगार हो। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जब साहबा इकराम से ये बात कही जाए कि तुम सब के सब गुनहगार हो, तो क्या मेरे दोस्तों मैं और आप गुनहगार नहीं हो सकते? लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरुल खत्ताईन अत्तवाबून अलमुस्तगफिरून, बेहतरीन गुनहगार वो है, सबसे अच्छा गुनाह करने वाला वो है जो गुनाह करने के बाद अल्लाह से तौबा कर लेवे, अल्लाह से माफ़ी मांग लेवे। आज दुनिया का माहौल देखो, बीवी नाराज़ हो जावे तो मनाना बड़ा मुश्किल मालूम होता है, दोस्त नाराज़ हो जावे मनाना बड़ा मुश्किल मालूम होता है, हमारा भाई नाराज़ हो जावे मनाना बड़ा मुश्किल मालूम होता है। अल्लाह फरमाते, मेरे बंदे अगर मैं तुझसे नाराज़ हो जाऊँ, अगर मैं तुझसे रूठ जाऊँ, तो एक मरतबा मेरे सामने आँखों से आंसू का कतरा बहा ले। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई बंदा अल्लाह के सामने रोता है और उसके आँखों से आंसू का कतरा गाल पर आने से पहले अल्लाह फरमाते हैं, मेरी इज्जत की कसम मैं उसके सारे गुनाहों को माफ़ कर देता हूँ। अल्लाह से माफ़ी मांगोगे इंशाअल्लाह। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक बहुत बड़ा अदना दर्जे का गुनहगार, अल्लाहु अकबर कबीरा, उसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में इतना अदना दर्जे का गुनहगार कारून, जिसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर तोहमत लगाई, इल्ज़ाम लगाया, बदकारी की तोहमत लगाई, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के सामने रोए, इलाहुल आलमीन मैं तो तेरा नबी हूँ, तूने मुझे नबी बनाया है,
तूने मुझे पैगंबर बनाया है, ये कारून ने लोगों के सामने मुझे बदनाम किया है, मुझे जलील किया है। अल्लाह ने फरमाया, मूसा सजदे से सर को उठा लो, ज़मीन को मैंने तुम्हारे ताबे बना दिया है, तुम ज़मीन को जो हुक्म करोगे ज़मीन करने के लिए तैयार हो जाएगी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया ज़मीन से, ज़मीन कारून को डसा ले। ज़मीन ने कारून को डसाया, कारून चिल्लाने लगा, मूसा माफ़ कर दे, मूसा बचा ले, मूसा माफ़ कर दे। लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ना माफ़ किया कि ना बचाना हज़रत मूसा के बस में था। फिर ज़मीन से कहा, ज़मीन कारून को और डसा, ज़मीन ने कारून को और डसाया। फिर कारून चिल्लाने लगा, मूसा माफ़ कर दे, मूसा बचा ले। फिर ज़मीन से कहा, ज़मीन ने यहाँ तक के कारून को पूरा ख़त्म कर दिया, पूरा कारून ज़मीन में उतर गया। अल्लाह ने फरमाया, मूसा ये कारून था, कारून बड़ा मुजरिम था, बड़ा पापी था, तुझ पर इल्ज़ाम लगाने वाला था, तुझ पर बदकारी की तोहमत लगाने वाला था, तुझे कई मर्तबा कहता गया कि माफ़ कर दे, बचा ले, लेकिन न तूने उसको माफ़ किया कि न बचाना तेरे बस में था। अल्लाह ने फरमाया, मूसा अगर ये कारून एक मर्तबा मुझे कहता कि अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, मेरी इज्जत की कसम उसको माफ़ भी कर देता और उसके लिए जन्नत के फैसले भी कर लेता। तो जो खुदा कारून जैसे को माफ़ कर देने के लिए तैयार है, हम तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती है, अल्लाह से माफ़ी मांगेंगे इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। अब मेरे प्यारे दोस्तों, हम जमा हो गए, अल्लाह हम सब के जमा होने को कबूल फरमाए। दुआ करो अल्लाह नजात का ज़रिया बनाए, अल्लाह के रसूल की मोहब्बत का ज़रिया बनाए। अब आखिरी एक बात मुझे ये बतलानी है कि हम नमाज की पूरी पूरी पाबंदी करेंगे इंशाअल्लाह। बोलो नमाज पढ़ोगे इंशाअल्लाह? कौन कौन नमाज पढ़ेगा? नमाज पढ़ेंगे सब इंशाअल्लाह। उस पर मैं आपको एक बात बतलाता हूँ, आज हम लोग सारे गुनाह को गुनाह समझते हैं, नमाज का छोड़ना हम गुनाह नहीं समझते। आज से इरादा करो कि हम हुजूर की मोहब्बत को पैदा करना चाहते हैं, हुजूर से अच्छा सलूक करना चाहते हैं, तो एक बात का सच्चा पक्का वादा कि हम नमाज के पाबंद बन जाएंगे इंशाअल्लाह, नमाज वाली ज़िंदगी बना लेंगे इंशाअल्लाह। एक मरतबा हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा है, एक शख्स अल्लाह के रसूल के पास आए, एक सहाबी है आए, कहा कि अल्लाह के रसूल मैं अपने ऊँट की शिकायत आपके पास लेकर आया हूँ। अल्लाह के रसूल मेरा एक ऊँट है, मैंने उसको अच्छी तरीके से खिलाया है, अच्छी तरीके से पिलाया है, उसकी परवरिश की है, लेकिन अल्लाह के रसूल मामला ये है कि मैं मज़दूर आदमी हूँ, पूरे दिन मज़दूरी करता हूँ, कभी कभी रात को सोता हूँ तो मेरा ऊँट ऐसी सख्त और ऐसी डरावनी आवाज़ें निकालता है जिसकी वजह से मेरी नींद ख़त्म हो जाती है। वो साहबी किसकी शिकायत कर रहे हैं? ऊँट की शिकायत कर रहे हैं कि अल्लाह के रसूल मैंने अपने ऊँट को अच्छी तरीके से खिलाया है, लेकिन कभी कभी ये मामला होता है। तो हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमने आपकी बात को तो सुन लिया, अब आपके ऊँट की बात को सुनेंगे कि आपका ऊँट क्या कहना चाहता है। अल्लाह के रसूल वो नबी थे जिनको अल्लाह ने जानवरों की ज़ुबान का भी इल्म दिया था। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊँट को बुलाने का हुक्म भेजा, लिखा है मेरे दोस्तों किताबों में, वो ऊँट ऐसे दौड़े हुए आया और इस तरीके से हमारे नबी के सामने बैठा जैसे हम तहियात में बैठते हैं, और अपनी गर्दन को झुका लिया। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, ये क्या मामला? मैं तेरे मालिक की शिकायत सुनता हूँ कि तेरे मालिक तुझे अच्छी तरीके से खिलाते हैं पिलाते हैं, उसके बावजूद तू अपने मालिक को सोने नहीं देता। वो ऊँट के आँखों में आंसू के कतरे जारी हो गए और कहता है, अल्लाह के रसूल मामला ये है, मेरे मालिक बहुत अच्छे हैं, मुझे बहुत अच्छा खिलाते हैं, मैं भी उनकी मजदूरी करता हूँ, लेकिन मामला ये है अल्लाह के रसूल मेरे मालिक मज़दूर आदमी है, मगरिब की नमाज़ पढ़ते हैं, मगरिब की नमाज़ पढ़ने के बाद खुद खाना खाते हैं, मुझे भी खाना खिलाते हैं, खाना खाने के बाद कुछ देर कमर सीधी करने के इरादे से, नमाज छोड़ने का इरादा नहीं है जैसे हम लोग करते हैं ना भाई, दुकान में तीन नमाज़ें तो पढ़ ली, जोहर पढ़ ली, असर पढ़ ली, मगरिब पढ़ ली, अब दुकान से देर से आए तो ईशा की नमाज़ पढ़ने की क्या ज़रूरत है? ऐसा मामला नहीं है, कुछ देर कमर सीधी करने के इरादे से लेटते हैं और नींद उन पर गालिब आ जाती है, हालांकि उन्होंने ईशा की नमाज़ पढ़ी हुई होती नहीं है। तो अल्लाह के रसूल मेरा मालिक बग़ैर नमाज के सोता है और मुझे ये डर महसूस होता है कि कहीं मेरा मालिक बग़ैर नमाज के सो जाए,
कयामत में अल्लाह मुझसे ना पूछ ले कि तूने अपने मालिक को नमाज के लिए क्यों नहीं जगाया था। तो उस ऊंट के दिल में अपने मालिक की नमाज के बारे में इतना खौफ है, वो ऊंट अपने मालिक की एक नमाज छूटने पर इतना परेशान है कि कल कयामत में अल्लाह ने मुझसे पूछ लिया कि तूने अपने मालिक को नमाज के लिए क्यों नहीं जगाया था, तो उस वक्त मैं क्या जवाब दूंगा। और आज मेरे दोस्तों, हम दिन रात में पांचों वक्त की नमाज को छोड़ते हैं, मालूम नहीं अल्लाह को हम क्या जवाब देंगे। इसलिए आज से इरादा करो कि नमाज की पूरी पूरी पाबंदी इंशाअल्लाह। एक शख्स के बारे में लिखा, ये बात बड़ी तवज्जो से सुन ले, पूरे बयान का निचोड़। एक शख्स के बारे में लिखा, फजर की नमाज छोड़कर अपने घर से निकला तो शैतान भी उसके साथ निकल गया। शैतान ने देखा उसने फजर की नमाज नहीं पढ़ी, जोहर का वक्त हुआ जोहर की नमाज नहीं, असर का वक्त हुआ असर की नमाज नहीं, मगरिब की नहीं, ईशा की नहीं। तो रात को शैतान उसके पास आता है, किसके पास बोलो ना, उस शख्स के पास जो नमाज छोड़कर घर से निकला था ना, उसके पास आता है और कहता है, तेरा मेरा कोई ताल्लुक नहीं, तेरा मेरा कोई वास्ता नहीं, तेरा मेरा कोई कॉन्टेक्ट नहीं, इसलिए कि तू तो मरदूद हो गया। कौन कह रहा है? शैतान कहता है इंसान को कि तू तो हलाक हो गया, तू तो बर्बाद हो गया। उस वक्त इंसान ने बड़ा अजीब जवाब दिया कि तू मुझे कैसे मरदूद कहता है? अरे मरदूद तो तू हुआ, इसलिए कि तुझको जन्नत से निकाला गया, तुझ पर पूरी जिंदगी लानत का टोक पहनाया गया, तुझ पर जहन्नम की भिटकार हो गई, अरे मरदूद तो तू हुआ। उस वक्त मेरे प्यारे दोस्तों, राजस्थान के भाइयों, इस बात को तवज्जो से सुनो, शैतान ने जो बात कही है, अगर आज उस बात को हम दिल के कानों से सुनेंगे इंशाअल्लाह, सुम इंशाअल्लाह, अल्लाह हम सबको नमाज का पाबंद बना देगा इंशाअल्लाह। हालांकि कुरान कहता है इन शैतान लिल इंसान अदुव मुबीन, शैतान इंसान का खुला हुआ दुश्मन है, कभी भी इंसान को अच्छे अमल की दावत नहीं दे सकता, कभी भी अच्छे अमल की तरफ नहीं बुला सकता। लेकिन शैतान क्या कहता है, आपको मालूम है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए, तमाम के तमाम फरिश्तों को सजदा करने का हुक्म हुआ था ना, तमाम के तमाम फरिश्तों से अल्लाह ने कहा था सजदा करो, वइज़कुल्ला लिल मलाइकति इस्जुदु लि आदम, हज़रत आदम को सजदा करो, फसजदू, तमाम के तमाम फरिश्तों ने सजदा कर लिया इल्ला इबलीस, लेकिन शैतान ने सजदा, बोलो ना, शैतान ने सजदा नहीं किया। अब शैतान की बात सुनो, शैतान क्या कहता है कि मैंने तो हज़रत आदम अलैहिस सलातु वसलाम, इंसान है इंसान, मखलूक के एक सजदे का इनकार किया और एक सजदे का इनकार करने की वजह से मेरी पूरी जिंदगी लानत वाली हो चुकी, मेरी पूरी जिंदगी हलाकत वाली हो चुकी, मेरी पूरी जिंदगी बर्बादी वाली हो चुकी, और तूने तो आदम के रब के दीन में 34 सदों का इनकार किया है, मालूम नहीं तेरा क्या हाल बनेगा। और आज नहीं, कई सालों से तू करता आया, तेरी 20 साल की उम्र गुजर गई, 30 साल की उम्र गुजर गई, 40 साल की उम्र गुजरी, 50 साल की उम्र गुजरी, लेकिन आज तक तुझे नमाजों की तौफीक नहीं हुई। इससे मेरे प्यारे दोस्तों अंदाजा लगा लो नमाज का छोड़ना कितना बड़ा गुनाह है। तो आज से कौन कौन इरादा करता है कि हम नमाज की पूरी पूरी पाबंदी करेंगे, बहुत जोर से इंशाअल्लाह, नमाज की हम पूरी पूरी पाबंदी करेंगे इंशाअल्लाह, और अपनी सारी जिंदगी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक बनाएंगे इंशाअल्लाह। बस मेरे प्यारे दोस्तों, अब बात असल ये कहनी थी, गश्त आपका कौन से दिन होता है? यहाँ इतवार को। यहाँ जितना मजमा बैठने वाला सब इस बात का वादा करें कि हम गश्त की भी पाबंदी करेंगे इंशाअल्लाह। जैसे हम कारोबार को ज़रूरी समझते हैं, ऐसे गश्त को भी ज़रूरी समझेंगे इंशाअल्लाह। इस्तीमा तो होता नहीं होगा, जो भी हमसे दिन का काम हो सके, अल्लाह के रास्ते में निकलने वाले जो हमारे सामने तकाजे रखे जावे इतवार के दिन, उस पर भी हम लब्बैक कहते रहेंगे इंशाअल्लाह। हम अब मैंने आपको बता दिया कि दुनिया कमाना कोई गुनाह नहीं है, सिर्फ हम दुनिया को कमाते वक्त दीन को भूल ना जाए, अल्लाह के रसूल वाली ज़िंदगी को भूल ना जाए। तो आज से हम सब पक्का इरादा करो नमाज की पाबंदी इंशाअल्लाह। कुर्बानी अल्लाह ने जिसको वसत दे रखी है, कुर्बानी भी करेंगे इंशाअल्लाह। कुर्बानी के जो मसाइल है, अगर कोई पूछना चाहे तो ऐसे पूछ सकता है बयान में, चूँकि ऐसे मसाइल आने जाने वाले लोग रहते हैं, कभी कोई आधा सुन ले पूरा सुन ले, इस वजह से बयान में मसाइल को मैं मुनासिब नहीं समझता हूँ। वरना कोई अगर
मतलब फारिग वक्त में पूछना चाहे तो पूछ सकता है, हाफिज़ साहब से भी पूछ सकता है। और सारी बातें जो यहाँ पर हुई, अल्लाह से दुआ करो अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाए, अल्लाह हमें कहने सुनने से अमल की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, आमीन या रब्बल आलमीन। और आप लोग दुआ फरमाएं कि अल्लाह इस सफ़र को भी कबूल फरमाए, और आखिरत का जो लामहदूद सफ़र है, जो हम सब का सफ़र है, अल्लाह उस सफ़र को भी हमारे लिए आसान फरमाए, और अल्लाह हमारे लिए निजात का ज़रिया बनाए। दुआ कर लेंगे मुख्तसर। नमाज कितने बजे की है भाई, अल्लाह ऐलान करो। अजान कितने बजे? 8 बजे। ऐसे 8 बजे की अजान है, मुख्तसर से दुआ कर लेते हैं, 8:20 पर नमाज खड़ी कर लेते हैं, ठीक है? 8:20 पर नमाज। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد। اے اللہ تو ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے۔ اے مولا کریم تو جانتا ہے تیری محبت میں جمع ہوئے ہیں، مولا اس جمع ہونے میں اخلاص نصیب فرما، مولا نجات کا ذریعہ بنا، مولا نجات کا ذریعہ بنا۔ مولا ہماری تو ساری زندگی گناہوں میں گزر گئی ہے، ہم نے تو ساری زندگی تیری نافرمانی کی ہے، ہم کبھی تیرے گھر کی طرف آئے نہیں ہیں۔ مولا یہ تیرا احسان ہے کہ تو نے اپنے گھر کی طرف ہمیں بلا لیا ہے، ورنہ مولا ہم تو اتنے گنہگار ہیں کہ اگر فرشتہ ہمیں تھپڑ مار کر نکلنا چاہتا تو ہم نکل سکتے تھے۔ مولا یہ تیرے اختیار میں تھا، تو ہمیں اپنے گھر میں سے نکالنا چاہے تو نکال سکتا تھا، لیکن مولا تو نے محبت والی نظر سے ہمیں دیکھا ہے، اپنے گھر میں جمع فرمایا ہے۔ مولا ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بنا لے، مولا ہم سب کی مغفرت فرما دے، مولا ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے۔ مولا دنیا کی زندگی تھوڑے دنوں کی زندگی ہے، اصل زندگی تو وہ زندگی ہے جس زندگی میں تیرے سامنے حاضری دینی ہے۔ وہ زندگی میں اگر تیرے نبی ہم سے ناراض ہوئے، مولا منزل نہیں مل سکتی ہے۔ اس لیے مولا ہمیں اعمال صالح والی زندگی کرنے کی توفیق نصیب فرما، تیرے محبوب کی محبت ہمارے اندر داخل فرما۔ مولا ہم نے سنا تیرے محبوب کے احسان بہت ہے، مولا تیرے محبوب کے احسان کا بدلہ ہم دینا چاہے تو نہیں دے سکتے ہیں۔ مولا اے مولا کریم، مولا کریم تیرے محبوب کی قربانیوں کے صدقے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کے صدقے، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قربانی کے صدقے ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے۔ مولا مختصر سا وقت ہے، مولا ہمیں مانگنا نہیں آتا، مولا جو مانگا وہ بھی عطا فرما دے، جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما۔ مولا امت میں جتنے بیمار ہیں تمام کو شفائے کاملہ نصیب فرما، جتنے پریشان ہیں تمام کی پریشانیوں کو دور فرما۔ مولا اتنے بڑے مجمع میں جو لوگ جو بھی ارادے رکھے بیٹھے ہیں، جو بھی جائز مقاصد کو رکھ کے بیٹھے ہیں، مولا تمام کو کامیابی نصیب فرما، مولا تیری رضا نصیب فرما، مولا تیری محبت نصیب فرما۔ مولا کریم ہماری زندگی تیرے محبوب والی زندگی بنا لے۔ مولا اس بستی کو 5 وقت کا نماز کا پابند بنا دے، مولا پوری امت میں نماز والا ماحول بنا دے، پوری امت میں تیرے محبوب کی شریعت والا ماحول بنا دے۔ مولا کریم جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما۔ مولا ہمیں مانگنا نہیں آتا ہے، جو مانگا وہ عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما۔ مولا ہماری ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو تیرے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے تو فعل تو قبول فرما لے۔ مولا تیرے محبوب نے جن جن خیر کی دعائیں مانگی ہیں ان میں ہمارا حصہ نصیب فرما، اور جن جن شرور سے پناہ چاہیے ان سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل وسلم وبارک علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ 8:20 کی نماز، 8:20 بھائی وضو سے فارغ ہو گئے، نماز 8:20 کو ہوگی انشاءاللہ۔